ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ فَأَعُوذُ بِاللَّهِ السَّمِيعِ الْعَلِيمِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ مِنْ هَمْزِهِ وَنَفْخِهِ وَنَفْسِهِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدوا وقال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وقال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وجاء في الحديث عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهم قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الناس أحب إلى الله قال خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم رواه البخاري ومسلم وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا لن يبلغ مد أحدهم ولا نصيفه رواه البخاري في كتاب فضائل أصحاب النبي ورواه مسلم أو كما قال عليه السلام حاضرین جمعہ نوجوان دوستو بزرگان دین خواتین ملت پردہ نشین ماں و بہنوں دیگر معزز محترم موقر حاضرین و سامعین جمعہ اس وقت خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن حکیم سے تین مقامات کی آیتیں اور پھر دو حدیثیں جو بخاری اور مسلم میں وارد ہوئی ہیں آپ حضرات کے گوش گزار کی گئی انہی آیات و احادیث کے تناظر میں کچھ باتیں شریعت کے آئینے میں رکھنے کی کوشش کروں گا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ الہ العالمین مجھے شریعت اسلامیہ کی روشنی میں ہی کہنے اور ہم تمام کو شریعت اسلامیہ پر حتی المقدور عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت فرمائے آمین سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا بڑائی بزرگی بارہ تری اور ہر قسم کی تعریف و توصیف اللہ کے لیے لائق و سزاوار ہوں کہ جس نے ہمیں اور ساری مخلوقات کو پیدا فرمایا اور وہی ہمارا آپ کا اور ساری مخلوقات و کائنات کا منظم ہے بہتر نظام کرنے والا ان کا تدبیر کرنے والا ہے درود و سلام ہو تمام ہی انبیاء و رسول علیہم الصلوۃ والسلام پر خصوصاً بے شمار و انگنت درود و سلام ہو ہمارے آپ کے آخری نبی جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر اور آپ کی آل اولاد پر حمد و صلاۃ کے بعد حاضرین جمعہ یہ مسلمہ حقیقت ہے کہ آج مسلمانوں کے حالات بڑے ہی ناگفتہ با بنے ہوئے ہیں مسلمان ہر چہار جانب سے ستائے پریشان کیے جا رہے ہیں اور ظلم و زیادتی کی یہ کہانی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے اور چونکہ ہم اور آپ ایک ٹیکنالوجی کے دور میں زندگی گزار رہے ہیں تو اس ٹیکنیکل اور ٹیکنالوجی کا فائدہ اٹھا کر الیکٹرانک میڈیا اور الیکٹرک میڈیا کے ذریعے سے اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے اسلام اور مسلمانوں کی شبی بگاڑنے کی حتی الممکن کوشش کی جا رہی ہے اور ان فتنوں میں سے ایک بڑا فتنہ جو حالیہ فتنہ ہے معاشرے میں خاص طور سے الیکٹرانک میڈیا پر وہ یہ کہ حضرت ابو بکر عمر و عثمان رضی اللہ عنہم کی امامت اور ان کی خلافت کو مشکوک قرار دیا جائے اور اہل بیت اطہار کی آڑ لے کر اور
नबी के रिश्तेदारों का खास तौर से हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु का नाम लेकर दीगर सहाबे किराम को तनकीस और उनकी जात को बुराई का निशाना बनाने की कोशिश नारवा की जा रही है। इसी मुनासबत से आज का उन्वान फजाइले आले बैते रसूल वो मनाकिबे अस्हाबे रसूल रखा गया है। ये बात हम और आप जानते हैं और हमें मालूम होनी चाहिए कि जिस फर्द या कौम में कोई परेशानी हालिया हो, कोई जिंदगी में मुश्किलात का सामना हो और वो फर्द और कौम चाहता या चाहती हो कि वो मुश्किलात से निकल जाए, परेशानियों से दूर हो जाए, उसका मुस्तकबिल संवर जाए, तो ऐसे फर्द या कौम के लिए जरूरी है कि पास्ट और गुजरे हुए अस्हाब असलाफ की तवारीख का असर नौर वरक गर्दानी करे, फिर से पढ़े, खास तौर से सहाबे किराम की तारीख को फिर से दोहराए, पढ़ ले, ताकि उनके जरिए से उनकी तवारीख से अपने आप का मुस्तकबिल संवर जाए और बेहरा रवि से खुद भी और अपने अहलो अयाल को बचाने की कोशिश करें। कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 137 में इरशाद फरमाया, फइन आमनु बिमिस्ली मा आमनतुम बिही फकद हतदू, ऐ लोगो अगर तुम भी ऐसे ही ईमान लाए जैसा कि सहाबे किराम ईमान लाए, फइन आमनु बस अगर उन्होंने ईमान लाया ऐसे ही जैसे कि सहाबे किराम ने ईमान लाया, फकद हतदू तो यकीनन वो कामयाब होंगे, हिदायत याफ्ता होंगे, क्योंकि हिदायत याफ्ता गिरोह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सहाबे किराम को मुतय्यन फरमाया है। अल्लाह फरमाता है उलाइक अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइक हुमुल मुफ्लिहून, यही लोग अल्लाह की जानिब से हिदायत पर हैं और यही लोग कामयाब होने वाले हैं। अल्लाह ने सहाबे किराम के बारे में फरमाया रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, सूरह बय्यिना का मुताला करें, सूरह नंबर 98 आयत नंबर 5 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा रज़ी अल्लाहु अन्हुम, अल्लाह उनसे राजी हो गया, व रज़ू अन्हु वो भी अल्लाह से राजी हो गए। बहरहाल इन तमहीदी कलमात से मेरा मकसूद ये है कि हालात हाजरा में मुसलमानों के हालात दुरुस्त और ठीक नहीं नजर आ रहे हैं और ख़ास तौर से आए दिन एक नए फितने से हम और आप रुनुमा हो रहे हैं। ऐसे हालात में हम अपने मुस्तकबिल को किस तरह से संवारें, मुस्तकबिल में किस तरह से राह रास्त पर कायम रहें, उसके लिए अल्लाह ने शरीयत में सहाबे किराम को मियार बताया है। इसलिए आले रसूल और असहाब रसूल किसी जिंदगी गुजार कर ही एक बंदा मोमिन कामयाब व कामरान हो सकता है। अब ये आले रसूल और असहाब रसूल, इसको लुगवी और इस्तिलाही तौर पर समझना ज़रूरी है। बहुत से लोग मीडिया पर जो है आकर जवाब देने लगते हैं, फला हम तो ऐसे हैं वैसे हैं, उन्हें खुद ही इसका पता नहीं होता है कि आले रसूल और असहाब रसूल में फ़र्क क्या है, क्या इनके मकामात हैं, क्या इनके अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है ओहदे और दर्जे दिए हुए हैं। उससे लाइल्म होकर फतावे जाड़ने लगता है, जिसके नतीजे में खुद भी गुमराह औरों को भी गुमराह कर बैठता है। बहरहाल आल और अहल ये मुतरादिफ वर्ड हैं, अहले लुगत ने इसको मुतरादिफ गर्दाना है, यानी एक जैसे हैं, क्योंकि अहल जो असल में आल आहल ही हुआ करता था, अहल जो है उसमें तालील हुई है, दो हमजे इकट्ठा हुए, इस वजह से एक हमजे को गिराकर आल किया गया है। और आल और अहल में बाद अहले लुगत ने तफरीक भी की है, आल किसी इज्जत व शर्फ वाले की तरफ इशारा करते हुए आल इस्तेमाल किया जाता है
चाहे उसका इज्जत और शर्फ दुनियावी हुदूद तक महदूद क्यों ना हो, और अहल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, इज्जत वो गैर इज्जत। और अरबी में लुगवी तौर पे अहल के माना वाला होता है, अहलुर रजुल कहा जाता है अरबी में, यानी एक ऐसा आदमी जो अहल वाला है, बीवी वाला है। और जब अहल को कहा जाए अहले बैत, उससे मुराद ये होगा कि घर वाला। अब इसको अहले बैते रसूल या आले बैते रसूल कहें तो वो मुराद हैं जो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वाले, खानदान वाले और कबीले वाले। इसमें उलमा ने काफी बहस की है, काफी इख्तलाफ किया है कि क्या तमाम के तमाम अहले बैत में शामिल हैं जितने भी आपके अहले बैत थे, खानदान वाले थे, या वो लोग शामिल हैं। बाद लोगों ने कहा है कि हजरत अली, हजरत फातिमा, हजरत हसन और हुसैन रजी अल्लाह अन्हुम ही दाखिल हैं। बाद लोगों ने कहा है कि नहीं, बल्कि अब्दुल मुत्तलिब की जितनी खानदान है बनु हाशिम की, वो तमाम शामिल हैं। बाद लोगों ने इसको महदूद किया है अहल में आपके अहलिया यानी अजवाज मुताहरात शामिल और दाखिल हैं। बहरहाल इस इख्तलाफ और मुख्तलिफ कौल का हल और नतीजा ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान का हर वो फर्द, बनी अब्द मनाफ और बने अब्द मुत्तलिब का हर वो फर्द जो ईमान से रोशनाश हुआ, ईमान लाया, जो इस्लाम में दाखिल हुआ, वो और वो तमाम अजवाज मुतहरात जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में अजवाज मुतहरात थी और आपके बाद भी उम्मुहातुल मोमिनीन ठहरी, वो तमाम के तमाम लोग आले बैत रसूल में दाखिल और शामिल हैं। अब रह गई बात अस्हाबे रसूल, ये थोड़ा फर्क है। आले रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान, जैसे कि आपने सुना, अस्हाबे रसूल इसके ताल्लुक से अल्लामा इब्ने हजर रहमतुल्लाह ने एक तारीफ नकल की है और आप फरमाते हैं कि वो तमाम के तमाम सहाबे किराम जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर आप पर ईमान लाए और आपकी जिंदगी में भी बा ईमान रहे, आपके गुजरने के बाद भी ईमान पर कायम रहे और ईमान की हालत में ही उन तमाम का इंतकाल हुआ, वो तमाम लोग असहाबे रसूल में शामिल और दाखिल है। अब बाद लोगों ने इसमें तारीफ में और तशरीह बयान की है, चाहे सहाबी ने गजवा किया हो ना किया हो वो सहाबी है, चाहे सोहबत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मिनट की हासिल हो या सारी जिंदगी की हासिल हो वो भी सहाबी है, चाहे बसारत दुनियावी यानी दुनिया की आंख से उसने देखा हो या ना देखा हो वो भी सहाबी में दाखिल और शामिल है। बस शर्त यह है कि आपको देखकर ईमान लाए, ईमान पर कायम और दायम रहे, उसी ईमान की हालत में उसका इंतकाल हुआ हो, वो तमाम के तमाम सहाबे किराम की फहरिस्त में दाखिल और शामिल है। अब दोनों के फजल, आले रसूल और अस्हाबे रसूल, आप एक नुक्ता पहले समझ ले, बाद रवाफिस की जानिब से और रवाफिस के हमनवा की जानिब से ये एतराज और प्रोपगंडा किया जाता है कि अहले सुन्ना वल जमा जो हैं, जो खासतौर से अहले तौहीद हैं या आम मुसलमान हैं, इनके स्टेजों पर आले बैते रसूल की तारीफ और तौसीफ नहीं बयान की जाती है, इनके बयानों में आले अतहार रसूल की जो है इज्जत और जो है उसको नहीं बयान किया जाता है, उनके दर्जे को उछाला नहीं जाता, बुलंद नहीं किया जाता है। यह गलत फहमी और गलत प्रोपगंडा है। जितना आले रसूल का एहतराम, इज्जत अहले सुन्ना वल जमा और खास तौर से अहले तौहीद करते हैं, इतना आले रसूल की इज्जत और तौकीर रवाफिज और शिया भी नहीं करते हैं। यह सिर्फ जबानी नहीं बल्कि शवाहिद के साथ किताबों में मौजूद है कि अगर असहाबे रसूल, आले रसूल का एहतराम, तौकीर और इज्जत किसी ने किया है तो अहले सुन्ना में अहले तौहीद ने किया है। और अगर असहाबे रसूल या आले रसूल का सहारा लेकर
आले बैत का सहारा लेकर साहबे किराम की तनकीस और साहबे किराम की शान में गुस्ताखी किसी ने की है तो रवाफिज और शियों ने की है। और फिर उन्हीं की जानिब से प्रोपेगंडा होता है, ये अहले बैत को नहीं जानते हैं, ये अहले बैत के फवायद फजाइल और मनाकिब नहीं बयान करते हैं। आइए थोड़ा सा आले रसूल की अहमियत को जान लें। आले रसूल के फजाइल अगर बयान किए जाएं तो महीनों लगे, इतने फजाइल हैं। आले रसूल की कितनी फजीलत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मकाम गदीर खुम, एक जगह है मक्का और मदीने के दरमियान जुहफा का एरिया आता है, उस जगह पर खुम नामी एक जगह है, उस पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तकरीर करते हुए कहा था कि ऐ लोगों, मैं तुम्हें अपने खानदान को अल्लाह की याद दिलाता हूं, मेरे खानदान के बारे में अल्लाह की याद दिलाता हूं, यानी मेरे खानदान का पास व लिहाज करना, आले रसूल के इज्जत तौकीर करते रहना। यह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत थी। और इस वसीयत पर अगर देखें आप तो हजरत अबू बकर सिद्दीक से लेकर आज तक के जितने भी अहले ईमान हैं कायम और दायम हैं। प्रोपेगंडा कुछ भी कर दिया जाए, शोशा कुछ भी छोड़ दिया जाए, हकायक और तवारीख कुछ और बयान करती है। इसलिए आप देख लीजिए बैत अतहार का तस्करा करते हुए बास रवाफिस से मिलता है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु की शान में गुस्ताखी, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु की शान में गुस्ताखी और दीगर साहबे के चंद को छोड़कर तमाम लोगों को जो है नऊज़ बिल्लाह सुम्मा नऊज़ बिल्लाह ईमान से दूर और मुर्तद तक के अल्फाज कहते हैं, आज़ान अल्लाह मिनहु, अल्लाह महफूज रखे। आप हम ईमान वाले हैं, आले रसूल को नहीं जानते हैं। ईमान वाले सिर्फ आले रसूल का तस्करा सुनते और करते रहते हैं, हकायक से नावाकिफ हैं। उनके एहतराम इज्जत और तौकीर को अल्लाह ने जो मकाम दिया है उन मकामात से हम नावाकिफ भी हैं और लाइल्म भी है। इसी वजह से गैर हम पर जो है उंगली उठा रहा है, रवाफिज भी हम पर जो है सीना ताने खड़ा है। क्या है अहले बैत रसूल की अहमियत? एक तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपने वसीयत सुनी। आप देख लीजिए हजरत अबू बकर सिद्दीक क्या मकाम मर्तबा है। ये कहते हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक वो हजरत उमर वो उस्मान रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने हजरत अली रजी अल्लाह अनहु का जो हक छीन लिया था, ये रवाफिज का कहना है। इमामत के हकदार हजरत अली थे, वसीउल्लाह हजरत अली थे, इन लोगों ने अपने आप को उस मकाम पर रखा और गजब कर लिया और दिल में दुश्मनी रखी। ये इनके अल्फाज हैं रवाफिस के, इस्लाम दुश्मन साजिश के, और हकायक कुछ और हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़िल्लाहु अन्हु कहते हैं वसीयत करते हुए, तारीख के अल्फाज हैं जो हजरत अबू बकर की वसीयत थी बहुत ही अहमियत की हामिल, वसीयत करते हुए कहते हैं ए लोगों, मैं तुम्हें वसीयत करता हूं अल्लाह के डर की, तकवे की और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले बैत के बारे में उनके हुकूक के ख्याल रखने की। ये कौन वसीयत कर रहा है? जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़िल्लाह अन्हु, जिनके बारे में शिया कहते हैं कि भाई उन्होंने इमामत गसब कर ली थी। अस्तग़फ़िरुल्लाह, आप शरीयत का मुताला करेंगे तो मालूम यह होता है कि इनकी ये बेतुकी बातें और बेसरो पैर की बातें शरीयत के आयन मुखालिफ है। कुरान भी दलाइल में मौजूद है, हदीस भी दलील में मौजूद है। पहले तो कुरान दलील इस बिना पर है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत अबू बकर सिद्दीक का तस्करा कुरान में किया है, इज़ हुमा फिल गार, जब वो दोनों गार में थे, इज़ यकूलु लिसाहिबिही, जब हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथी से कह रहे थे ला तहजन, ए अबू बकर जाइए तारीख खंगाल डालिए, तारीख की किसी भी किताब से नहीं मिलता है कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गारे सौर में हजरत अबू बकर सिद्दीक के अलावा कोई और शख्सियत मौजूद हो। यहां तक के शियों की किताबों से भी मिलता है कि उस गारे सौर में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो दूसरी शख्सियत जिसके बारे में अल्लाह कुरान में कहता है ला तहजन इन्नल्लाह माना, गम न कर अल्लाह हमारे साथ है। शियों ने भी कहा है कि वो हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक कौन? लोगों ने समझा ही नहीं, सुना बस, लोगों को हकायक नहीं मालूम है। आले बैत रसूल या अतहार बैत रसूल का प्रोपेगंडा करने वालों के पीछे पड़कर
हमारे असलाब साहबे किराम पर उंगलियां उठाने वालों को सोचना चाहिए कि तारीख गवाह है, तारीख में लिखा हुआ है। हजरत अबू बकर सिद्दीक को अबू बकर सिद्दीक का खिताब देने वाले, सिद्दीक का खिताब देने वाले जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर किसी को शिकायत है हजरत अबूबकर सिद्दीक से तो शिकायत क्या है हजरत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह से, उन्होंने ही आपको सिद्दीक का खिताब दिया था। अगर किसी को शिकायत है हजरत अबूबकर की इमामत से तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर कहे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इमामत पर खड़ा किया था। तारीख गवाह है, हदीसें भरी पड़ी हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब तबीयत नासाज थी, आप जब जिंदगी के आखिर अय्याम में अलील थे, अपने बिस्तर से उठ नहीं पा रहे थे, तड़प रहे थे कि नमाज के लिए जाऊं, नहीं जा पा रहे थे, हजरत बिलाल तारीख में आज ये चीज मौजूद है, अहादीस भरी पड़ी है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे के पास आकर दस्तक देते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाह नमाज का वक्त हो गया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब नहीं देते हैं, उम्मुहातुल मोमिनीन खामोश बैठी है। ये मामला तीन बार हो जाता है, जब देखते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को होश आता है तो कहते हैं, जवाब बताया जाता है कि ए बिलाल कई मरतबा आगे दस्तक दे चुके हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मुरू अबा बकर फलयुसल्ली, जाइए बुखारी मुस्लिम अबू दाऊद किताब पढ़ लिया हदीस की। और आपको एक नुक्ता बता दूं, ये जो शिया है रवाफिज हैं जो सहाबे किराम को गालियां देते हैं और इनके हमनवा, ये जो है महदूद बातें कुरान से लेकर यहूद नसारा की तरह बाज अहादीस से लेकर लोगों को गुमराह करते हैं, और बाज अहादीसे जो हजरत अबू बकर वो उमर व उस्मान अली रज़ियल्लाहु अन्हुम के शान में उनकी आजमत और जलालत पर दलाल कर रही हैं, उन अहादीस का इनकार कर देते हैं। एक शख्स है, आप जानते होंगे ये टेक्नोलॉजी की दुनिया है, इंटरनेट पे जो है मौजूद है, वो शख्स अपने आप को हसन अल्लाह यारी कह रहा है। अगर अल्लाह यारी होती तो अल्लाह के शरीयत के मुखालफत में एक लफ्ज भी नहीं निकलता, ये अल्लाह यारी नहीं बल्कि अल्लाह से दुश्मनी है। हसन अल्लाह यारी जो कहे अगर हजरत हसन की तरफ तो वो अपनी जगह पर सही है हसन अल्लाह यारी, लेकिन ये नौज बिल्ला पलीद होकर हजरत अबूबकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु के बारे में कहता है कि उनका अपना ईमान तो साबित कर दे, तू अपने वालिद की ही औलाद है, तू अपनी वल्दियत तो साबित कर दे। ये पैगाम पहुंचना चाहिए कि जो तू अपने वल्दियत साबित करने में कोता है, तू हजरत अबूबकर के ईमान की बात करता है। जाइए हजरत अबूबकर का ईमान पढ़िए हदीस से कुरान से। हजरत अबूबकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत पर खड़ा कराया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत भी करवाई, बाद में आपने कहा कि अबूबकर इस पर खड़े रहो, जब हजरत अबूबकर हट रहे थे तो कहा नहीं आप खड़े रहो, आपने उनकी इमामत में नमाज भी अदा की। एतराज करना है तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह पर करें। सबसे पहले हजरत अबूबकर को इमामत पर खड़ा करने वाली शख्सियत अगर कोई है तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत है। लोगों को हकायक नहीं मालूम है। बहरहाल हजरत अबूबकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने अहले बैत अतहार की शान में कहा है, एक बात तो यह कि मैंने जो बताई कि अल्लाह की रजा के लिए इनके हुकूक को पामाल न किया जाए, इनके हुकूक का पासो लिहाज रखा जाए, पासदारी की जाए, कितना ख्याल था। एक मरतबा की बात है, नमाज असर से फारिग होकर हजरत अबूबकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु बाहर निकलते हैं इमामत करा कर, देखते हैं कि हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु, ये हजरत अली के बेटे हैं रज़ियल्लाहु अन्हु। नुक्ते की बात आपको दरमियान में बता दूं कि बाद लोग कहते हैं कि हजरत हजरत असहाब रसूल जो थे साहब कराम और आले रसूल के दरमियान दिली बुग्ज था, दिली अदावत थी, हजरत अली ने और दीगरों ने छुपा कर रखा था, जाहिर नहीं किया था। आप अगर तारीख का मुताला करेंगे तो बात इस बिल्कुल इसके बरक्स नजर आएगी। क्यों, तफसील का वक्त नहीं है, मुख्तसर में इशारा तो बता दूं, आप देखेंगे तो जितने आले रसूल हैं इनमें से किसी ना किसी का रिश्ता असहाब रसूल में जरूर हुआ है, और जितने भी असहाब रसूल हैं इनमें से किसी का ना किसी का रिश्ता जरूर आले रसूल में हुआ है। ये दुश्मनी नहीं, ये मोहब्बत की अलामत है। इसीलिए तो हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने हजरत अली की बेटी से शादी की थी रज़ियल्लाहु अन्हु, और यही नहीं हजरत अली ने अपने बेटों में नाम अबू बकर वो उमर क्यों रखा था,
क्योंकि दोनों में मुआद्दत थी, मोहब्बत थी, दुश्मनी नहीं थी। इसीलिए तो हजरत अबू बकर का के नाम पर हजरत अली ने अपने बेटे का नाम अबू बकर और हजरत उमर के नाम पर अपने बेटे का नाम उमर रखा था। अब शिया रवाफिज है, हकायक से लोगों को लाइल में रखना है तो अली अकबर और अली असगर के नाम से याद करते हैं। अली असगर, अली अकबर, अली अकबर ने हजरत अली का बड़ा बेटा नाम लेना उनकी जबान पर छाले पड़ जाते हैं, क्योंकि नाम हजरत अली ने अबू बकर रखा था और अली असगर नाम लेने से छाले पड़ते हैं, इसलिए कि हजरत अली ने अपने दूसरे बेटे का नाम उमर रखा था रजी अल्लाह अन्हुमा। बहरहाल ये कोई दुश्मनी नहीं थी, दिली दुश्मनी कुछ भी नहीं थी, आपस में मोहब्बत, उल्फत, मुद्दत कूट कूट कर भरी पड़ी थी। एक मिसाल, हजरत हसन खेल रहे हैं, हजरत अबूबकर सिद्दीक इमामत करके असर के आए हैं, हजरत हसन को उठाकर अपने कंधे पर बिठाते हैं और कंधे पर बिठाने के बाद कहते हैं कि हसन तुम्हारी शबी तुम्हारे नाना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह से मिलती हुई है। तारीख का मुताला करें, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु सामने मौजूद है, ये मंजर देखने के बाद मुस्कुरा रहे हैं और एक अल्फाज नहीं निकालते, ये आपस में एक दूसरे की मोहब्बत थी, कुर्बत थी, एहतराम था, इज्जत थी। यही हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु अस्हाबे आले बैत रसूल के ताल्लुक से कहते हैं कि मेरे अहलो अयाल और मेरी रिश्तेदारी, मेरे अहलो अयाल और मेरी रिश्तेदारी और कराबतदारी मेरे नजदीक आले रसूल से ज्यादा अफजल कराबतदारी नहीं है। कौन कह रहा है? हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु कह रहे हैं, कहने कह रहे हैं कि मेरे रिश्तेदार जो है, कराबतदार जो है, ये इतने अहम नहीं है जितने अहम आले रसूल के रिश्तेदार और कराबतदार हैं। कौन कह रहे हैं? हजरत अबू बकर सिद्दीक कह रहे हैं, जिनको शिया और रवाफिज नौजबिल्ला गासिब और फला नौजबिल्ला क्या क्या जुमले कहते हैं। बहरहाल अगर आप तारीख का मुताला करेंगे तो बात बिल्कुल बरअक्स नजर आती है। वक्त इजाजत नहीं देता है, एक दो बातें बताकर अपनी बात की तरफ आता हूँ और बात समेटता हूँ। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का नाम लेकर इन्हें भी गासिब विलायत कहते हैं, हजरत अली की विलायत का गासिब बताते हैं, नऊज बिल्ला सुम्बा नऊज बिल्ला। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के कई वाकयात मिलते हैं जो आले असहाब रसूल, आले रसूल के एहतराम और तौकीर में हैं, एक दो नहीं कई। पहली चीज बड़े नुक्ते की वो ये है जहन नशीन रखने की कि हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने वज़ायफ़ मुकर्रर किए थे। ये वज़ायफ का सिलसिला जो है ना, वजीफा जिसको हम पेंशन या इसी तरह से जो है नौकरी का जो है एवज या जो है ड्यूटी का एवज बदला जो कहेंगे, ये हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की शुरुआत है। हजरत उमर ने वज़ायफ मुकर्रर किए थे, वज़ायफ मुकर्रर कर रहे थे। दो नुक्ते मिलते हैं, पहला नुक्ता ये मिलता है कि उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने जिनको रवाफिज जो है मुख्तलिफ लान तान के अल्फाज से पुकार रहे हैं, इन्होंने सबसे पहले अगर तरतीब वार नाम रखे थे वज़ायफ तकसीम करने के लिए तो हसब व नसब के एतबार से रखा था और सबसे पहले आले रसूल का नाम रखा था हजरत उमर फारूक जलाने ने। उनसे पूछा भी गया, क्या उमर फारूक आपका नाम रखा जाए? अमीरुल मोमिनीन थे ना, लोगों ने जो है उनको तबर्रा करते हुए बड़ा बुरा कहा है, अगर चाहते तो सबसे पहले अपना नाम रखते थे, लेकिन कहा नहीं सबसे पहले आले रसूल का नाम आएगा। हसब नसब उनका ज्यादा मुआज़्ज़ज़ मोहतरम है, उनका नाम रखा गया। उसके बाद फिर कहा गया आपका नहीं, बोले उसके बाद देखिए सिलसिला कहां तक बनू अदी का आता है, जब बनू अदी का नाम आए तो उसमें मेरा नाम रख देना। उमर का वही मकाम है जो अल्लाह ने उसे रख दिया है। बस किसी का मकाम हमारे असलाफ ने ना छीना है, ना अबू बकर, ना उमर और ना किसी सहाबी ने। और यही नहीं, यही हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु तारीख के बड़े मोटे मोटे शवाहिद मौजूद हैं, अवाम और जो है लोग उससे नावाकिफ है, इसीलिए लोग गुमराह हो जाते हैं, खासतौर से नौजवान तबका। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी मजलिस में हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास को बिठाया करते थे। दो वजह थी, एक तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास जो थे, हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास हजरत अब्बास के चचा के बेटे थे, हजरत अब्बास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं,
आले रसूल में से है। एक वजह बड़ी ये थी कि हजरत इब्ने अब्बास को अपनी महफिल में बिठाते थे। दूसरी बड़ी वजह यह थी कि इब्ने अब्बास जो थे, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास बड़े फकीह थे, जानकार थे। अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन वअल्लिमहु बिताबील, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको दुआया कलमात दिए थे, अल्लाह इसे अल्लिमहु फिताबील तावील दे दे, अल्लाह तफसीर का इल्म इसे अता कर। इसीलिए आप देख लीजिए तफसीर में पहली किताब है तफसीर इब्ने अब्बास। बहरहाल इनको अपनी मजलिस में इसलिए भी बिठाते थे कि आले रसूल में थे। जब हिस्सा तरके की बात आ रही थी, जब वज़ाइफ में तकसीम की बात आ रही थी, तो जो है हजरत हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा, इन दोनों के नाम को असहाबे बद्र की मुनासबत से जोड़ा था। यानी जब ये पैदा भी नहीं हुए थे और इनको जोड़ा गया था, हजरत उमर ने जोड़ लिया था असहाबे बद्र में। क्यों? इसका एतराज उनके बच्चे हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने भी किया था। अब्बा जान, अगर उमर की बात है तो जितने बड़े वो थे मैं भी था, अगर इनको बद्री में दाखिल किया जा रहा है तो मुझे क्यों नहीं? कुर्बान जाइए हजरत उमर फारूक अमीरुल मोमिनीन सानी पर। कहते हैं बेटा तू उमर का बेटा तो हो सकता है तू, लेकिन इनके जैसा नाना तो नहीं ला सकता। ये उमर फारूक दला के जुमले थे, ये तारीख के अल्फाज हैं। यानी तू बराबर उम्र में हो सकता है, अपनी उम्र के एतबार से बराबर हो सकता है, रुतबे के एतबार से जो आले रसूल को रुतबा मिला हुआ है, ए इब्ने उमर तुझे वो रुतबा हासिल नहीं। ये हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाह कह रहे हैं। बहरहाल इस तफसील से मकसूद ये है कि आज माशरे के अंदर जो अहले तशय्यु और खासतौर से रवाफिज़ की जानिब से शोशे खड़े किए जा रहे हैं कि हजरत अबूबकर वो उमर वो उस्मान रिजवानुल्लाह अजमाइन ने विलायत को गसब किया था और अली ही जो है पहले नंबर है, और ख़ासतौर से मुसलमानों में भी ये मशहूर किया जाता है और लोग लाइलमी में पढ़ते दमादम मस्त कलंदर अली का, नऊज़ बिल्लाह अली का पहला नंबर नहीं। शरीयत के एतबार से देखा जाए, तारीख के एतबार से देखा जाए, तो जिसको पहले नंबर पर खड़ा किया गया था जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो हजरत अबूबकर सिद्दीक हैं। दूसरे नंबर पर अलल इतलाक हैं हजरत अबूबकर सिद्दीक, इसमें कोई दो राय नहीं है। दूसरे नंबर पर हजरत उमर फारूक हैं, तीसरे नंबर पर हजरत उस्मान गनी है, और चौथे नंबर पर हजरत अली रज़वानुल्लाह अजमाइन हैं। और यकीन जानिए हजरत अली ने ना अपनी ज़िंदगी में और ना अपनी ज़िंदगी में सहाबे किराम और हजरत अबूबकर उमर उस्मान की हाज़िरी में और ना ही इनकी गैर हाज़िरी में कभी भी कोई एक एतराज़ ना हजरत अबूबकर पर किया है, ना हजरत उमर पे किया है, ना हजरत अली पर किया है। जाहिर बात है जब हजरत अली से नहीं मिलता है एतराज, तो फिर आज एतराज बनाना और लोगों को गुमराह करना ये सबसे बड़ी गुमराही है, और ये तारीख को मिटाने और मस्क करने की एक नापाक साजिश है जो इस्लाम दुश्मन साजिशें जो है अनासिर कर रहे हैं। इन अनासिर से अपने आप को, अपने अहल वयाल को बचाने की वक्त की अहम ज़रूरत है। ख़ास तौर से जब मीडिया पर चलें तो बहुत फूंक फूंक कर समझ बूझ कर कदम रखें, सुने भी तो गौर फिक्र से सुने, और ऐसे किसी भी शख्स की बात को सुनने से गुरेज करें जिसके बारे में आप हक व बातिल का पैमाना तमीज़ नहीं कर सकते हैं। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था क़यामत के करीब ऐसे फितने आएंगे जो तुम्हारे घरों में बारिश के कतरों की तरह दाखिल होंगे। आज हम और आप देख सकते हैं फितनों की तरह हमारे घरों में दाखिल हो गए हैं, फरमाते हैं उसमें पड़ जाएगा। इसीलिए आप देख लें नौजवान का जो तबका है कई फितनों में पड़ा हुआ है। ख़ासतौर से अहले तौहीद में भी कुछ लोग ऐसे मिलते हैं जो है मिर्ज़ा इंजीनियर के फितने में पड़े हुए हैं, और जैसे ना मालूम कितने फितनों में पड़े हुए हैं। ये क्या वजह है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि आखिरी दौर में फितने जब बढ़ेंगे तो तवज्जह तशर्रफ इलैहा, देखने का झाँकेगा क्या है देखूँ तो सही, देखते देखते देखता ही रह जाएगा और गुमराही में पड़ जा रहा है जैसे कि लोग पड़ गए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है इलाल आलमीन हमें हमारे जो आले रसूल हैं उनका एहतराम इज्जत और तौकीर करने वाला बनावे। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके नक्श कदम पर चलने वाला बनावे, असहाबे रसूल के नक्श कदम पर चलने वाला बनावे, उनके बिला इख्तिलाफ़ और बिला तफरीक हर एक की इज़्ज़त व तौकीर करने की तौफीक अता फरमावे।
अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके नक्शे कदम और उनके तौर तरीकों को अपनी ज़िंदगी में दाखिल और शामिल करने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन दुश्मन अनासिर जितने भी हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन उन अनासिर से मेरी आपकी हर मोमिन और मोमिना की हिफाजत फरमा ले, हमारी आल औलाद की जो है हिफाजत फरमा ले। अल्लाह रब्बुल आलमीन दुश्मनान इस्लाम से इस्लाम की हिफाजत फरमा ले। अल्लाह रब्बुल आलमीन अहले फ़लस्तीन की इमदाद और नुसरत अता फरमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम में भी जो परेशानी से दो चार हों अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी भी इमदाद और नुसरत अता फरमा दे। अल्लाह हम में जो बीमार हों अल्लाह उन्हें शिफाए कामिला आजला नसीब अता फरमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम में जो मकरूज हों अल्लाह उनके कर्ज के पूरे होने के अस्बाब मुहैया फरमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो रिज़्क़े हलाल के लिए परेशानी से दो चार हों परवरदिगार उनके लिए रिज़्क़े हलाल में बरकत और कुशादगी अता फरमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम में कोई ऐसे वालदैन हों जो अपनी औलाद के रिश्ते के ताल्लुक से परेशान हो इलाहा आलमीन उनकी औलाद के लिए बेहतर से बेहतर रिश्ता उस्तवार फरमा देवे। इलाहा आलमीन हमें जो बीमार हो उन्हें शिफाए कामिला आजला नसीब अता फरमा देवे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें जो गुजर गए हों छोटे बड़े अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी करवट करवट मगफरत अता फरमा देवे। अल्लाह जब तक हमें इस दुनिया में रखे हक़ीक़ी दीन और ईमान पर कायम और दायम रखे। इलाहा आलमीन रब कायनात हमारा इख्तिताम भी खात्मा भी हक़ीक़ी दीन और ईमान पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा देवे। आमीन अकुल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइर मुस्लिमीन इन्नहु तआला जवादुल करम वरुर रऊफुर रहीम फस्तगफिरूह इन्नहु वल गफूर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل عن دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم امين عباد الله رحمني ورحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى و أولى وأجل وأتم وأكبر.